हे how's it going guys। तो ये आज मेरी फर्स्ट वीडियो है उर्दू और हिंदी में, तो आप मेरा चैनल देखने टेक होम। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ गेमिंग पीसी 1 लाख रुपीस में कैसे बिल्ड कर सकते हैं, जो आपकी अब तक की लेटेस्ट गेम जैसे फोर्टनाइट, पबजी, GTA 5, GTA 6 और जस्ट कॉज 3 वो आपको 1080p में हाई ग्राफिक में चला देगा, जितना PS4 नहीं कर सकता। सो लेट्स बिगिन गाइस विदाउट इन्वेस्टिंग मोर टाइम। Processor that we are going to use is Intel Core i7, which works pretty well, and its price is 45,000 as you can see। ये अब तक का बेहतरीन जा रहा है प्रोसेसर। तो अगर हमें 1 लाख में बिल्ड करना तो हमें अच्छे से अच्छे लेटेस्ट चाहिए। तो इसके बाद हम आ जाते हैं ग्राफिक्स कार्ड पे। जो हम ग्राफिक कार्ड यूज़ करने जा रहे हैं वो GTX 1050 है। तो मैंने GTX 1080 नहीं चूज़ किया, क्योंकि अगर हम बुक करते तो हमारी प्राइस 2 लाख या 2 लाख से भी ऊपर चली जाती, तो वो मैं गेमिंग पीसी फिर कभी बनाऊंगा। तो ये आपको 23,000 का मिल जाएगा ईजीली। तो इसके बाद आपकी प्राइस हो जाएगी 68,000। तो उसके बाद हम पावर सप्लाई पे आ जाते हैं, क्योंकि अच्छे तगड़े ग्राफिक कार्ड के लिए आपको पावर सप्लाई अच्छी चाहिए। और जो पावर सप्लाई हम यूज़ करने जा रहे हैं वो है 650 मेगावाट्स की। तो ये आप देख सकते हैं अपने सामने ही Corsair V650 वाट की पावर सप्लाई। तो आपको 7,000 की भी मिल जाएगी ईजीली, ये देख सकते हैं। तो 75,000 हो गया बचत। तो उसके बाद हम आ जाते हैं मदरबोर्ड पे। जो मदरबोर्ड यूज़ करने जा रहे हैं वो Asus का H81M। तो ये भी 7,000 का है। तो इसके बाद आपकी प्राइस हो जाएगी 82,000 पे। अगर आपके पास 82,000 का हमारा PC बिल्ड हो जाएगा। अगर आपके पास एक्स्ट्रा पैसे पूरा लाख के लगाना, तो मैं आपको पार्ट्स बता देता हूँ। मतलब गेमिंग अगर करनी है तो माउस कीबोर्ड वगैरह। तो जो आपको मैं कीबोर्ड बताने वाला हूँ वो है Corsair का K30 लैपटॉप की गेमिंग कीबोर्ड। तो ये भी 7,000 का आप देख सकते हैं। इसके बाद आपकी प्राइस हो जाएगी 89,000। तो हाँ, एक चीज़ तो मैं भूल ही गया, नहीं पहले मैं आपको माउस बता देता हूँ। जो हम माउस यूज़ करने जा रही हैं मेरे पास है, और ये बहुत औसम है। थर्मलेट का जो भी है, थर्मलटेक का eSports Talon X गेमिंग गियर माउस। तो ये 3,000 का आपको मिल जाएगा। तो 3,000 ऐड करते हैं तो ये बन जाता है 92,000। आपको एक चीज़ बताना भूल गया, केसिंग। जो पीसी की केसिंग हम यूज़ करने जा रहे हैं ये मेरी फेवरेट ये है। ये भी थर्मलटेक की वर्सा C21 RGB है। तो आपको 8,000 की अच्छी मिल जाएगी। तो आपकी प्राइस होगी है 1 लाख रुपीज़ पूरे। तो गाइस इस वीडियो को लाइक करें, और भी आगे 30,000 वाले गेमिंग पीसी 2 लाख 3 लाख जितने के कहेंगे आपको अच्छे बनाऊंगा, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस रहा है। तो गाइस इस वीडियो को लाइक करें। और यार क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही, क्योंकि मैं फ्यूचर में क्वालिटी को फिक्स करूँगा। बल्कि मेरी अगली वीडियो में क्वालिटी फिक्स होगी, क्योंकि पीसी पर रिकॉर्ड कर रहा हूँ। माइक्रोफोन है लेकिन ये वॉइस रिकॉर्डर नहीं अच्छा। तो गाइस आई विल सी यू इन माय नेक्स्ट वीडियो। Until then, bye guys, and don't go without subscribing my channel. Bye, and sorry for quality.